छींक का आना एक कुदरती अमल है और इसको अल्लाह ताला पसंद फरमाते हैं। छींक के आने से उम्र बढ़ती है और कितने दिन मौत करीब नहीं आती। क्या आप भी जानना चाहते हैं? तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी हर नेक्स्ट आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है, अल्लाह ताला छींक को पसंद फरमाते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब तुम में से किसी को भी छींक आए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे, यानी कि अल्लाह ताला तेरा शुक्र है। और सुनने वाला जवाब में ये कहे कि यहदी कुमुल्ला, कि अल्लाह ताला तुम्हें भी हिदायत दे। जबकि इसके मुकाबले में जमाई को अल्लाह ताला नापसंद फरमाते हैं। और जब इंसान जमाई लेता है तो शैतान इंसान के ऊपर हंसता है। छींक आने से जिस्म की सारी कसाफत दूर हो जाती है। अगर छींक आए और इंसान छींक को रोक दे तो ये इंसान के जिस्म के लिए नुकसानदेह है, क्योंकि छींक के रोकने से जिस्म की तमाम रगों के ऊपर दबाव पड़ता है, जो कि एक नुकसान का बायस है। जब इंसान को छींक आती है तो इंसान के नाक में मौजूद ज़र्रात 1000 मील फ़ी घंटा की रफ्तार से बाहर की तरफ उड़कर आते हैं। एक मर्तबा एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आया और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सवाल करने लगा कि ए अली, बताइए कि इंसान को छींक क्यों आती है। जवाब में हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने फरमाया कि इंसान अपनी इस हकीर सोच से अल्लाह ताला की नेमतों को समझने की कोशिश करता है। छींक एक अल्लाह ताला की कुदरत है और इंसान के लिए नेमत है। और छींक इंसान के लिए एक ऐसी नेमत है जिसमें इंसान के लिए फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। छींक आने का पहला फ़ायदा ये है कि इंसान के जिस्म में मौजूद जितनी भी जरासीम होते हैं वो नाक के ज़रिए इंसान के जिस्म से बाहर आ जाते हैं। छींक आने से इंसान की सारी थकावट दूर हो जाती है। दूसरी चीज़ ये है कि जब किसी भी इंसान को छींक आती है तो रवायात में आता है कि छींक आने वाले शख्स को 7 दिन तक मौत उसके करीब नहीं आती, यानी वो अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में रहता है और उसके ऊपर अल्लाह का ख़ास करम होता है और वो अल्लाह की ख़ास हिफाजत में होता है। दौरान छींक इंसानी जिस्म का सारा निज़ाम रुक जाता है और छींक आने के बाद दोबारा ये निज़ाम चल पड़ता है। यही वजह है कि छींक आने के बाद इस्लाम में अल्हम्दुलिल्लाह के अल्फाज कहने का दर्स दिया गया है, यानी छींक आने के बाद इंसान अल्हम्दुलिल्लाह कहे कि जिसका मानी है शुक्र है अल्लाह ताला का। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।